नमस्कार दर्शक बंधु जय जगन्नाथ। दर्शक बंधु उपकूल में गुरुचाप बलय प्रभाव वर्षार भिजिब 3 जिला। तेज संपूर्ण अपडेट जाना पूर्व वीडियो को लाइक करूँ शेयर करूँ कमेंट बॉक्स में आपंकर मतामत दिंतु। आम चैनल को नुआ कर सब्सक्राइब करेंगे बेल आइकन को दबाई ऑल नोटिफिकेशन पर प्रेस कर दिंतु जहाँफल एमती नुआ नुआ अपडेट आपण सर्वप्रथम देखिपारे। तेज कौन रही संपूर्ण अपडेट आसतु जाना। एवं जहाँ पाणीपाग अपडेट रही राज्य में बर्तमान शीतर प्रकोप धीरे धीरे कमिबार लगी बेले पुणी एक गुरुचाप बलय एवं ओडिशा उपकूल बंगोपसागर सक्रिय रोचे। फल उपकूल जिला तथा आभ्यंतरण जिलागुड़िक जलीय बाष्पूर्ण वायु प्रवेश करिछि। यार प्रभाव में मुख्यतः उपकूल जिलागुड़िक हालुकारु मध्यम धरणर वर्षा होबार संभावना रही। गुरुचाप बलय जो मझिरे मझिरे आकाश मेघुआ रहिबा सह वर्षार संभावना रही। यार प्रभाव में आभ्यंतरण उपकूल राज्यगुड़िक कुहुड़ी रहिबा संभावना थिला बेले उपकूल जिलागुड़िक वर्षा संभावना रही। विशेषकर उत्तर ओडिशा जिलागुड़िक गुरुचाप बलयर प्रभाव रहिबो। फेब्रुआरी 22 केन्दुझर मयूरभंज बालेश्वर आदि जिलागुड़िक हालुकारु मध्यम धरणर वर्षा संभावना रही। पूर्व उपकूल ओडिशार राज्य मध्यकू प्रवेश करुथिबा उष्ण जलीय बाष्पूर्ण वायु प्रवेश करुथिबारु प्राय अंचल राति तापमात्रा वृद्धि पाई। केतक स्थान में 34 डिग्री सेल्सियस रही। कौन से निर्दिष्ट पाणीपाग नियमक नहीं। गत 24 घंटा मध्य राज्य में प्राय पाग मुख्यतः शुखिला रही। राज्य में सर्वाधिक तापमात्रा 35 कि अधिक रही। भवानीपाटण सर्वाधिक तापमात्रा 35.4 डिग्री सेल्सियस रेकर्ड कर। पुरी रे राति तापमात्रा सर्वाधिक 24.8 डिग्री सेल्सियस रेकर्ड कर। छड़ा राज्यर अधिकांश स्थान में तापमात्रा 34 डिग्री सेल्सियस रही। तेज वर्तमान राज्य कौन से निर्दिष्ट पाणीपाग नियमक नहीं। फेब्रुआरी 23 और 24 बेलू पूर्व उपकूलर केतक जिले में वर्षा आशंका करा जाउची। जातीय पाणीपाग केन्द्र मुताबक पश्चिमबंग में वर्षार प्रभाव ओडिशा उपरे भी पड़ुची। विशेषकर उत्तर ओडिशा उपरे यार प्रभाव रोचे। फेब्रुआरी 22 सुधा एठारे वर्षा हेबा सह पवनर बेग 40 ରୁ 50 किमी प्रति घंटा रही पारे। केतक स्थान में वज्रपातर आशंका रोचे। गत किछि दिन मध्य राज्य में तापमात्रा वृद्धि पाई। सकाळ हालुका कुहुड़ी रोला बेले दिन बढ़िया सह तापमात्रा वृद्धि घटुची। यारी मध्य अस्वाभाविक भाव में वर्षा आशंका करा जाउची। तेज संपूर्ण अपडेट आपको किपरि लगे कमेंट बॉक्स में आपंकर मतामत दिंतु। आम चैनल को नुआ कर सब्सक्राइब करेंगे बेल आइकन को दबाई ऑल नोटिफिकेशन पर प्रेस कर दिंतु जहाँफल एमती नुआ नुआ अपडेट आपण सर्वप्रथम देखिपारे। ब्यूरो रिपोर्ट जागृति ओडिया टीवी।